क्या हाल है दोस्तों। इलेक्ट्रॉनिक 13 में आपका स्वागत है। ये हमारे पास टेक्नो इंटू है। इसे हम आपको बैक पैनल इसका ओपन करके दिखाएंगे। इसका सिम ट्रे निकाल दिया है, ये हम ओपन करके दिखाएंगे। बिल्कुल आसान तरीके से आप इसे ओपन कर सकते हो। इसके बैक पैनल को ये देख सकते हैं, ये आप नाखून के साथ ओपन कर सकते हैं। ये देख सकते हैं, ये बिल्कुल आसान तरीके से आप टेक्नो के मोबाइल को ओपन कर सकते हैं। बिल्कुल आसान तरीके से। हमारे इलेक्ट्रॉनिक 13 को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। हमारे इलेक्ट्रॉनिक 13 को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको जल्द मिल सके। धन्यवाद सर।